अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक है। तो दोस्तों, आज आप देख रहे हैं शानी मोबाइल एंड रिपेयरिंग। तो मैं हूं आपका दोस्त नुमान शबीर। अभी हम आपके सामने जिस मोबाइल की रिपेयरिंग करेंगे वो मोबाइल है क्यू मोबाइल L103। तो दोस्तों, इस मोबाइल के चार्जिंग जैक में प्रॉब्लम है, तो वो मैं बताऊंगा आपको कि कैसे रिपेयर करना है। तो आए फिर अभी हम मोबाइल को ओपन करते हैं। अभी हम पेज खोलते हैं मोबाइल के मुकम्मल। दोस्तों, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियोस को लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, अभी हमने मोबाइल को ओपन कर लिया है। अभी हम मोबाइल को बाहर निकालते हैं इनर से। तो दोस्तों, अभी हमने मोबाइल को इनर से निकाल लिया है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि इस पे क्या काम करना है हमने। दोस्तों, इस मोबाइल का जैक तो पहले ही टूटा हुआ था, इसलिए हमने सिर्फ लगाना ही है जैक। तो सबसे पहले प्रिंट जो है वो साफ़ करने हैं। मुकम्मल प्रिंट साफ़ कर लेने हैं आपने। उसके बाद आपने जैक को जो है ना पॉइंट्स पे बिल्कुल एडजस्ट करना है। दोस्तों, मैं माज़रत खाऊँ कि जो वीडियो बनाने वाला लड़का था उसने ज़्यादा फोकस नहीं किया कि कहाँ पे काम हो रहा है, और आइंदा मैं खुद ख्याल रखूँगा कि आपको सही वाज़ह नज़र आए। तो दोस्तों, जैक को अब सोल्डरिंग कर रहा हूँ मैं आपके सामने।
अब हम इस मोबाइल के जो है ना जैक अपनी जगह पे स्टैंड पे हो गया है। इसको ग्राउंड लगाएंगे, उसके बाद इसके 5 वोल्ट जो होते हैं 3 वोल्ट्स वो लगाएंगे। 5 भी शो हो जाते हैं, मीटर पे 3 भी होते हैं, वैसे 3 वोल्ट होते हैं तो वो लगाएंगे। उसके बाद हमने करना है कि इसके सॉफ्टवेयर वाले तीनों पॉइंट लगाने हैं, वो लगाएंगे। ठीक है, तो आइए दोस्तों फिर हम लगा रहे हैं, आप देखें। और अगर किसी भाई ने रिपेयरिंग करनी है तो इसी तरीके से रिपेयरिंग करें जिस तरीके से मैं आपको साथ साथ बता रहा हूँ। खुद से कुछ चीज़ ऐड नहीं करें जब तक आप मुकम्मल कोर्स नहीं कर लेते, मुकम्मल सीख नहीं जाते। हाँ, जहाँ तक मैं बता रहा हूँ वो चीज़ें आप लाजमी अप्लाई करें, ट्राई करें आप खुद। तो जैक लग गया है तो दोस्तों अभी हम मीटर पे चेक करते हैं कि आया ये जैक ठीक लगा है या नहीं। तो दोस्तों जैक तो चल गया है, वोल्टेज भी आ गए हैं जैक के। तो अभी हम जो बकाया पॉइंट्स होते हैं ना उन्हें सोल्ड कर देते हैं कि जैक मजबूत रहे, टूटे ना। बैक पॉइंट पे ग्राउंड के पॉइंट्स होते हैं, ग्राउंड के साथ टच हो जाते हैं ना, वो जैक मजबूत हो जाता है। तो दोस्तों अब हम मोबाइल की दोबारा फिटिंग कर रहे हैं। फिटिंग भी देख लें, फिटिंग भी ठीक होनी चाहिए। जिस टाइम आप दोबारा फिटिंग करें ना मोबाइल को तो फिटिंग बिल्कुल ओके आनी चाहिए, क्योंकि फिटिंग ना हो तो बोर्ड टूट भी सकता है। फिटिंग की भी बड़ी तरतीब की ज़रूरत होती है, इसलिए फ़िटिंग का भी ख़ास ख्याल रखना है। जिस टाइम आपने मोबाइल पैक करना है तो उस टाइम फ़िटिंग का बहुत ख्याल रखना है। तो दोस्तों भी मैं मोबाइल ऑन कर रहा हूँ। मोबाइल ऑन हो गया है दोस्तों, अभी चार्जिंग भी लग गया है। आप सामने देख सकते हैं कि चार्जिंग कर रहा है मोबाइल। तो अभी हम दोबारा मोबाइल को पेज लगाएंगे। तो दोस्तों अब मोबाइल तो मैं पैक कर चुका हूँ, अब हम चार्जिंग लगा के दोबारा चेक करते हैं। तो दोस्तों चार्जिंग चल चल गई है और